हेलो फ्रेंड्स, आज हम इस वीडियो में बात करने वाले हैं कुछ ऐसे जनरल मेडिसिन के बारे में जो कि हर किसी के घर में होनी ही चाहिए, जो कि ट्रीटमेंट करता है सर्दी जुकाम खांसी बुखार के लिए। तो सबसे पहले जानते हैं क्या है वो मेडिसिन। तो सबसे पहले फीवर के लिए यूज़ होने वाली मेडिसिन है टेरेनॉल, पैरासीटामोल, आइबुप्रोफेन। नेक्स्ट है सर्दी जुकाम। तो सर्दी जुकाम के लिए यूज़ होने वाली मेडिसिन है सिट्रीजिन, एविल, निसिप कोल्ड, चेस्टान कोल्ड। नेक्स्ट है कफ मतलब खांसी के लिए। तो ड्राई खांसी के लिए यूज़ होता है एस्कोरिल डी सिरप एंड जो गीली खांसी के लिए यूज़ होता है ग्रिलिंगटस बीएम सिरप।